दिसंबर का महीना चल रहा है और सर्दी अपने ज़ोरों पर है और इस मौसम में जो सर्दी जुकाम होना तो लाजमी ही है। फिर क्या ये हमारे घर में तो लगा हुआ है तेज़ पत्ता और ऑल स्पाइस प्लांट। फिर क्या इन पत्तों को आप जो है अपने चाय में यूज़ करिए, इसका काढ़ा बनाइए और जो है ये जो है सर्दी जुकाम को जो है दूर भगा देता है। और ऑल स्पाइस प्लांट का यूज़ तो आप सब्जी में भी कर सकते हैं, सब्जी में क्या मसालों के रूप में कर सकते हैं, क्योंकि ऑल स्पाइस प्लांट में तेज़ पत्ता, लौंग, इलायची सबकी खुशबू आती है और तेज़पत्ता का यूज़ तो हम करते ही हैं। फिर क्या इन दोनों पेड़ों को लगाइए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब शेयर करिए। धन्यवाद।